बहुत समय पहले एक सुंदर जंगल में सोने की चिड़िया रहती थी। उसकी चमकदार पंखों से पूरा जंगल जगमगाता था। एक दिन एक लालची राजा ने उसकी खबर सुनी और उसे पकड़ने के लिए सैनिक भेजे। लेकिन चिड़िया बहुत चतुर थी। उसने सैनिकों को भ्रमित कर उड़कर आसमान में गायब हो गई। जाते जाते उसने कहा, लालच से कभी सुख नहीं मिलता। राजा को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने जंगल की रक्षा करने का वचन दिया। तब से जंगल फिर से खुशहाल हो गया और सोने की चिड़िया रोज सुबह अपनी मधुर आवाज से सबको जगाती थी।